मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा और राजस्थान के सीकर और दूसरे इलाकों में एक मामूली सी खांसी की दवा जो कफ सिरप के नाम से घर घर में मशहूर है, लेकिन यही कफ सिरप अब लोगों के लिए जानलेवा साबित होती जा रही है। अचानक मौत का काला साया बनकर मासूमों की मुस्कानें हमेशा के लिए ये कफ सिरप छीन रही है। किन कारणों की वजह से मौत हुई है, कफ सिरप में ऐसा क्या था, क्या कोई केमिकल मिलाया गया था या फिर जो मानक भारत सरकार के द्वारा बनाए गए हैं कफ सिरप के निर्माण में उन मानकों का उल्लंघन किया गया और इसमें प्रतिबंधित केमिकल मिलाए गए, उसके बावजूद यहां पर लोगों की जानें गई हैं। परासिया वो सरकारी में अच्छा, इलाज चालू हुआ था। कितने दिन रहे वहाँ? 3 दिन। फिर वहाँ से फिर नागपुर गए। फिर बच्ची नहीं बच पाई? नहीं। उसको सर 29 तारीख को बुखार आया था। सबसे पहले दवाई गोली लेके आए, एक दिन तो अच्छा रहा, लेकिन फिर वो 1 तारीख की को दिन भर सोया रहा, उल्टी भी किया उन्हें 3-4 बार। फिर 1 तारीख की शाम को दिखाए, फिर वहाँ से ट्रीटमेंट करा के आए तो उनने सर 11 बजे रात में उल्टी किया था सर, लेकिन वो उल्टी थोड़ी अजीब सी थी, थोड़ी काली टाइप की लगी। तो फिर अपन थोड़ा डर के मारे फिर अपन उसको सीधे अपनी मर्जी से लेके नागपुर चले गए थे। और इस पूरे मामले की गंभीरता को देखते हुए राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र और संबंधित राज्य की ड्रग कंट्रोल एजेंसियां जांच में जुटी हुई हैं। एनसीडीसी की एक टीम जांच के लिए घटनास्थल पर गई थी और उन्होंने सैंपल भी लिए थे। प्रशासन के आदेश के बाद दवा को बैन कर दिया गया, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहां पर यह उठता है कि दवा को आखिर बैन क्यों किया गया? क्या वाकई में इसमें प्रतिबंधित केमिकल मिलाए जा रहे थे, इसी वजह से दवा को बैन करना पड़ा है? ये भी इसमें सबसे अहम सवाल है। डॉक्टर्स की सलाह के आधार पर चूँकि जो सिम्टम हैं जिसके कारण हैं, लोगों ने देखा कि कुछ इस तरह की चीज़ें हैं जो जिनकी डेथ हुई है उनमें इस तरह की यूजेस हैं, तो डॉक्टर्स का सलाह था कि अभी प्रिकॉशनरी मेजर के रूप पे इनको तब तक के लिए रोका जाए, इस पर ना यूज़ किया जाए ताकि आगे इस तरह की सिचुएशन अराइज ना हो। बिकॉज कि अभी उनके सैंपल्स लिए हैं, जब तक फाइनल फाइंडिंग नहीं आती है तब तक हम और जान खतरे में नहीं डाल सकते हैं, इसलिए उसको प्रिकॉशनरी मेजर के तौर पर लिया गया। हमें इसमें जो रिस्पॉन्सिबल होंगे, अगर इवन मेडिसिन भी रिस्पॉन्सिबल है तो जो मेडिकल के बनाने वाले हैं, मेडिसिन के बनाने वाले, उन पर भी ड्रग इंस्पेक्टर उन्होंने सैंपल्स लिए हैं, उनके प्रोटोकॉल के तहत जो भी कार्रवाई होगी वो की जाएगी। कोल्ड रीफ है, अभी हमने जांच के लिए जो मृतक बच्चे थे उनके यहाँ से पाई गई, तो हमने फिलहाल इसको जांच के लिए भिजवा दिया है। जब तक इसकी रिपोर्ट मतलब कि लैब के द्वारा नहीं आ जाती तब तक हम लोगों ने इनको काउंटर मतलब इसको बेचने के लिए मनाही करके रखी हुई है। जब रिपोर्ट में यदि ओके रिपोर्ट आ जाती है तो इसको फिर हम लोग फिर मतलब बेचने की परमिशन दे देंगे। और इस बीच खबर आ रही कि छिंदवाड़ा में बच्चों को दिए गए कफ सिरप में हानिकारक रसायन मिलाए गए थे, इस बात की भी पुष्टि हुई है, जिसके बाद और सारे सवाल उठ रहे हैं। परिजनों की तरफ से सवाल उठाए जा रहे हैं कि इन पर पहले प्रतिबंध क्यों नहीं लगाया गया। क्या दवा में मिला जहर है? छिंदवाड़ा की दवा में एथिलीन ग्लाइकोल और डाई एथिलीन ग्लाइकोल मिलने की बात भी सामने आई, ये सबसे बड़ा सवाल है। ये प्रतिबंधित उसके बाद भी मिलाया गया था। व्हीकल इंडस्ट्री में इस्तेमाल होने वाला केमिकल है ग्लाइकोल, जिसको कफ सिरप में मिलाया जा रहा था। प्रतिबंध के बावजूद भी इस केमिकल का इस्तेमाल कफ सिरप में किया जा रहा था। गाड़ियों के कूलेंट और एंटी फ्रीज में इस्तेमाल किया जाता है, ये कफ सिरप में इस्तेमाल किया जा रहा था। तो मासूम की जान के साथ में सीधे सीधे खिलवाड़ किया जा रहा था। इसके अलावा कोल्ड ड्रिंक और नेक्स्ट्रोडियस पर भी बैन लगा दिया गया है और पीड़ित परिवार इसे खानापूर्ति कर रहे हैं, क्योंकि मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। अब तक 11 मासूम लोगों की जानें जा चुकी हैं। बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं कफ सिरप को लेकर भी। कंपनी की दवा जानलेवा है। मध्य प्रदेश में कोल्ड ड्रिंक और नेक्स्ट्रोडियस दवा पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। प्रतिबंध अब क्यों लगाया गया है? कोल्ड ड्रिंक दवा सेरिन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड में बनती है। इस कंपनी की सिरप थी जिसको पीने से मासूम लोगों की जानें गई हैं। सेरिन कंपनी में 5 डायरेक्टर हैं, उन डायरेक्टर के नाम भी आपको दिखाते हैं। डायरेक्टर का नाम है रंगनाथ गोविंदन, रंगनाथन ये दूसरे डायरेक्टर है, रंगनाथन रानी और गोविंदन बाला सुब्रमण्यम ये कंपनी के एमडी हैं। जिस कंपनी में कफ सिरप बनाई जा रही थी, कफ सिरप पीने की वजह से लोगों की जान गई है, उनके एमडी के ये नाम है। और सेरिन कंपनी तमिलनाडु के कांचीपुरम में है। 9 मासूम की मौत के बाद
ड्रग कंट्रोल ऑफिसर ने कंपनी की जांच की बात कही है और कंपनी की तस्वीर देखकर पता चलता है कि कंपनी किस स्तर की है। जांच की जा रही है, जांच में सब कुछ पता चलेगा, ऐसा प्रबंधन की तरफ से कहा जा रहा है। और रोग निगरानी के लिए सरकार की नोडल एजेंसी एनसीडीसी ने मध्य प्रदेश और राजस्थान के उन अस्पतालों और अन्य स्थलों से पानी, कीट विज्ञान संबंधी दवाओं और सिरप के नमूने एकत्र किए हैं, जहां पर दूषित कफ सिरप से बच्चों को किडनी फेल होने से मौत हुई, इस बात की पुष्टि हुई है। किसी संक्रामक रोग की संभावना को खारिज करने के लिए नमूनों की जांच भी की जा रही है। राजस्थान में मौत के बाद केसेंस कंपनी सवालों के घेरे में आ गई थी। केसेंस कंपनी के दवा को जांच के लिए भेजा गया और जांच रिपोर्ट में ठीक पाया गया, यानी किसी भी तरह की कोई दिक्कत केसेंस कंपनी के दवा में नहीं है। छिंदवाड़ा में 9 मासूम की मौत के बाद सिस्टम पर सवाल उठना लाजमी है। और चलिए ग्राफिक्स के जरिए और भी डिटेल्स आपको बताते हैं। सिस्टम से सवाल, क्या कर रहा है केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन, क्या कर रहे हैं सीडीएससीओ के प्रमुख महानियंत्रक डीसीजीआई? ये सवाल है, बेहद अहम सवाल है। क्या बिना जांच के बच्चों को इन दवाओं का वितरण किया जा रहा है? ये भी बेहद अहम सवाल है। क्या सरकारी अस्पतालों में क्वालिटी चेक नहीं किया जाता है? इन्हीं वजहों से बच्चों की जान गई है। COA सर्टिफिकेट के बाद भी कैसे बन रही है हानिकारक दवाएं? कोई भी दवा बनती है तो उसकी जांच की जाती है, उसका एक मानक होता है, उसी मानक के आधार पर दवा का निर्माण किया जाता है। कफ सिरप बनती है, लेकिन क्या कंपनियां इसका उल्लंघन कर रही हैं? मानक की विपरीत दवाएं बनाई जा रही है, ये भी अहम सवाल है। क्या फार्मा कंपनियां दवाओं की आड़ में लूट रही हैं जाने? क्या मानक का उल्लंघन किया जा रहा है? क्या हानिकारक दवाओं से मौतों पर नहीं है कोई जिम्मेदार? अभी तक कोई भी जिम्मेदार सामने नहीं आया है। किन कारणों की वजह से लोगों की जाने गई हैं? क्या कफ सिरप से मासूमों की मौत का कोई जिम्मेदार नहीं है? जांच की बात कही जा रही है। अब जांच के बाद कौन जिम्मेदार होगा? जिन लोगों के घरों से मासूम चले गए, उनके घर का चिराग चला गया, उनकी मौत हो गई, उसका जिम्मेदार आखिर कौन होगा? इस बीच मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने कहा कि दवाओं में हानिकारक तत्व मिला है, जबकि छिंदवाड़ा के अधिकारियों ने दवा पर बैन लगाने की बात कही है। ऐसे में सवाल उठता है कि कौन सही है और कौन गलत है। और चलिए, छिंदवाड़ा में मासूमों की मौत का आखिर सच क्या है? स्वास्थ्य मंत्री की तरफ से कहा गया 12 तरह की दवाओं के सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं। मासूमों की मौत के बाद कोल्ड्रिफ और नेक्स्ट्रोडियस दवा को बैन कर दिया गया। बैन क्यों किया गया? क्या इसमें मानक की विपरीत दवा का निर्माण किया गया था? 3 दवाओं की रिपोर्ट में मौत वाला तत्व नहीं मिला है, यह जांच रिपोर्ट में सामने आया है। मासूम की मौत के बाद दवा के साथ साथ दूसरी भी जांच की जा रही है। ये दवा कंपनियों की तरफ से कहा जा रहा है, अधिकारियों की तरफ से कहा जा रहा है। 12 दवाओं के सैंपल भी लिए गए हैं जो जांच के लिए भेजे गए हैं। और ये पहली बार नहीं हुआ है। 2022 में इंडियन सिरप से गाम्बिया के 70 मासूमों की जान चली गई थी। उज्बेकिस्तान में 65 बच्चों की जान गई थी। और अब अपने घर यानी कि भारत में। ऐसे में प्रशासन से सवाल है कि क्वालिटी कंट्रोल सख्त कब होगा? कब कफ सिरप में मौत का डोज पर ब्रेक लग पाएगा? ये सबसे अहम सवाल है, क्योंकि अब भारत में भी मासूमों की जानें जा रही हैं।